बेचाळीस सोलापूर लोकसभा निवडणूक वंचित बहुजन आघाडीचे उमेदवार प्रकाश आंबेडकर यांच्या प्रचारासाठी एमआयएम पक्षाचे सर्वे खासदार ओवेसी यांची दहा एप्रिल रोजी सायंकाळी पाच वाजता पार्क स्टेडियम सोलापूर येथे जाहीर सभा होणार असल्याचे एमआयएम पक्षाचे जिल्हाध्यक्ष तौफिक शेख यांनी पत्रकार परिषदेत सांगितले यहाँ पर क्यों खड़े हुए हैं उनका उद्देश्य क्या है उनका मकसद क्या है और इस सोलापुर जिले में नहीं बल्कि पूरे भारत में भारत देश में लोगों को जो बदलाव चाहिए जो एक क्रांति घाना चाहते हैं आशुशी साहब और प्रकाश साहब अम्बेडकर साहब उनको यहाँ पर एक संदेश देना चाहते हैं इस सदे के माध्यम से ये सोलापुर शहर में जिले में बेगारी कितनी है बेरोजगारी कितनी है शिक्षा का मसला क्या है यहाँ पर लोगों पर क्या जुलूम होता है जाति होती है नाइन सभी होती है और यहाँ के लोगों के हक हाँ के वस्ते दो नेते दिल्ली के पार्लियामेंट में जाना हुए। है। हुए असुदेन्द्री साहब और प्रकाश जी अम्बेडकर साहब क्योंकि वंचित घटक के अंदर जितने गरीब तबके के लोग आते हैं उनके ऊपर सिर्फ जुल्म होता है उन्हें दबाने का कुछ काम किया जाता है और पहले कांग्रेस पार्टी भी कुछ नहीं करी और जो भाजपा सरकार सत्य में है वो भी गरीब समाज का बिछड़ा हुआ समाज का वंचित होगा बला नहीं हुआ विकास नहीं हुआ तरक्की नहीं हुई डेवलपमेंट नहीं हुआ तो उनको सबको बचाने के और भारत देश में संविधान को बचाने के मैं यहाँ के लोगों से अपील करता हूँ कि कसित तादाद के अंदर